अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान लोन। कुपवाड़ा टाइम्स में आपका खैर मकदम है। कुपवाड़ा में हाल ही में एक अजीब तरह की सियासी सूरत हाल पैदा हुई, जहां पे रूलिंग पार्टी जो सेंटर में है भारतीय जनता पार्टी, उनके लोगों के साथ जिस तरह का वाकया पेश आया और जिस तरह से वाकया उन्होंने बनाया था वो बहुत ही अजीब गरीब सा हुआ। 16 जुलाई शाम के 8 बजे करीबन एक न्यूज चलती है जिसमें कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के कुछ लोगों को गुलगाम गांव में, जो कुपवाड़ा कस्बे से करीबन 8 किलोमीटर की दूरी पे वाक़ है, वहां पे अटैक होता है। और ऐसा उस वक्त लग रहा है, जो सब लोग उस वक्त मीडिया रिपोर्ट्स में आ रहा है कि किसी नामालूम बंदूक बरदारों ने शायद अटैक किया। लेकिन पुलिस बाद में इस खबर को बेबुनियाद करार दे रही है कि किसी भी तरह का मिलिटेंट अटैक नहीं था, बल्कि एक पुलिस जो पीएसओ उनके थे, जो इस भारतीय जनता पार्टी के जो 2 लोग थे उनमें से एक के जो पीएसओ थे, वो पीएसओ के मिसफायर की वजह से वहां पे हलचल मची और एक पीएसओ का मिसफायर हुआ। दूसरे पीएसओ ने ये समझ के कि शायद अटैक हुआ, इसलिए उन्होंने बहुत ज्यादा गोलियां चलाई। ये उस वक्त पुलिस का इस तरह का बयान आया। लेकिन बाद में वहां पे जो लोग शामिल थे, एक वो जिन्हें मिसफायर आया, उनका नाम मोहम्मद इशफाक मीर है, जो भारतीय जनता पार्टी जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थे मोहम्मद शफी मीर, उनके बेटे हैं। ये और एक शख्स जो भारतीय जनता पार्टी के कुपवाड़ा के स्पोक्स पर्सन है, मीर बशारत, ये दोनों लोग गुलगाम गांव में गए थे। बकौल उस वक्त पार्टी के लोगों ने उस वक्त कहा कि ये लोग वहां पे ईद उल अजहा के कब्ल कुछ लोगों में वहां पे राशन तकसीम करने के लिए गए थे। लेकिन वहां पे अचानक फायर इंसिडेंट हुआ और इसकी वजह से सब लोग थोड़ा सा सहम गए कि आखिर ऐसे पुरअमन हालात में यहाँ पे ये कैसे हुआ। थोड़े दिनों बाद जब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन शुरू करी और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में फिलहाल 5 लोगों को बंद कर दिया गया। उनमें से डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट फॉर्मर मोहम्मद शफी मीर, उनके बेटे इशफाक और स्पोक्स पर्सन बशारत और 2 पीएसओ शामिल हैं। और जो एफआईआर उन पर लगाया गया, लेकिन इस इन बिटवीन बीजेपी ने, जो भारतीय जनता पार्टी के यहाँ के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं, उन्हें सस्पेंड कर दिया, बेसिक मेंबरशिप से भी सस्पेंड कर दिया और वो प्रेसिडेंट नहीं रहे और इन्वेस्टिगेशन टीम उन्होंने बिठाई। इसके साथ में पुलिस ने इनको अरेस्ट करके 19 जुलाई को कोर्ट में पेश किया और यहाँ पे फिलहाल उन्हें 7 दिन का पुलिस रिमांड में लिया गया। अभी ये देखना बाकी है कि उस वक्त वहां पे किस तरह का फायर हुआ और वहां पे क्या चला। लेकिन हमारे यहाँ पे जो एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं फयाज हमीद, उन्होंने 2 अहम लोगों से बात की थी इन बिटवीन जो कुछ भी हुआ। एक, पहले दिन उन्होंने जिस दिन ये इंसिडेंट हुआ उस दिन उन्होंने भारतीय जनता पार्टी जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मोहम्मद शफी मीर के साथ फोन पे बात की, जो उस वक्त रो रहे थे और वो कह रहे थे कि वहां पे फायर इंसिडेंट हुआ है। और उन्होंने 18 जुलाई को फयाज हमीद ने फिर और एक जो मुद्दसिर अहमद हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के नॉर्थ कश्मीर के इंचार्ज हैं, उनसे बात की और उन्होंने कहा कि फिलहाल हमने पार्टी से इन्हें सस्पेंड कर दिया है जब तक कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में ना पता चले कि क्या हुआ। एक, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, दूसरा भारतीय जनता पार्टी खुद इन्वेस्ट करेगी और उनके जो स्पोक्स पर्सन है उनको फिलहाल इसके लिए बनाया गया है। लेकिन इसमें एक अहम बात है, वो ये कि जब ये फायर इंसिडेंट हुआ, ये क्यों हुआ? क्योंकि पुलिस ने फिलहाल जो एफआईआर दर्ज की है उसमें जो सेक्शंस लगाए हैं वो देखने के काबिल है कि उससे क्या चीजें दर्शाती हैं, वो कितनी इंपॉर्टेंस रखती है कि ये केस किधर की तरफ जा रहा था। एक, पुलिस ने लगाया 307 सेक्शन 307 अटेम्प्ट टू मर्डर और उन्होंने लगाया 7/25 आर्म्स एक्ट, 120B क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और पुलिस एक्ट। इसमें ये अब देखना होगा कि किस पे उन्होंने कैसे चार्जेस लगाए हुए हैं और इन चार्जेस में कौन कौन शख्स शामिल आ रहे हैं। क्योंकि आर्म्स एक्ट में ये देखना होगा कि जो वहां पे बीजेपी के लीडर्स थे, क्या उनके पास भी लाइसेंस्ड कुछ आर्म्स थे या फिर पीएसओस के पास ही थे। दूसरा, अटेम्प्ट टू मर्डर जो है, क्या ये लीडर्स एक दूसरे को कत्ल करना चाहते थे या फिर कोई एक शख्स किसी एक को कत्ल करना चाहता था, या फिर ऐसा कुछ नहीं हुआ था या नहीं हो रहा था बल्कि वाकई में मिसफायर था और कत्ल का इरादा किसी को नहीं था। फिलहाल ये हुआ है। और तीसरा, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, कौन किसके खिलाफ क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी कर रहा था, ये भी इंपॉर्टेंट है। जो लोग इसमें शामिल हैं वो 3 लोग, तीनों के जो बीजेपी के लोग थे वो 3 अहम पोजीशंस पे थे। मीर मोहम्मद शफी जो है उन्हें कल अरेस्ट कर दिया गया, वो बीजेपी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थे। बशारत जो है, मीर बशारत, वो स्पोक्स पर्सन थे कुपवाड़ा, और मीर इशफाक जो है वो आईटी सेल के हेड थे और वो ही बेटे हैं जो मीर मोहम्मद शफी है, उनके बेटे हैं वो। अब इंपॉर्टेंस इसमें ये है, एक
कि अगर मान लीजिए कि इलेक्शंस जिस तरह से नजदीक आ रहे हैं और कहा जा रहा है कि नवंबर में इलेक्शंस होंगे, और अगर वाकई में नवंबर में इलेक्शंस हुए, जो कुछ भी आज हुआ, क्या ये बीजेपी के हक में जाएगा या उनके खिलाफ जाएगा? इंपॉर्टेंट। दूसरा, जो यहाँ पे फिलहाल बीजेपी ने एक शख्स को जो कुपवाड़ा से ताल्लुक नहीं रखते हैं बल्कि प्रभारी है बीजेपी का, जो इन्होंने कोई पोजीशन रखी हुई है, वो बारामूला से फिलहाल वो इंचार्ज हेड है। तीसरा ये कि क्या ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी सिर्फ यहीं तक रुकेगी? क्या इसमें जिन लोगों को फिलहाल अरेस्ट किया गया है, इन लोगों पे ही ये शिकंजे खत्म होंगे या फिर इसके पर्दे के पीछे और भी कुछ है? फिलहाल दोनों पुलिस और बीजेपी की तरफ से इसके बाद कोई भी प्रेस नोट नहीं आया है, कोई प्रेस रिलीज नहीं आया। पुलिस भी टाइट लिप्ड है, लेकिन इसमें अहम बात ये देखनी होगी कि वो ये है कि पुलिस की सराहना इस पे ये करनी चाहिए कि विद इन नो टाइम पुलिस ने सच सामने लाया। इतना सच कि जब सब लोग ये मान बैठे थे, इवन जो वेल रेप्यूटेड नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, न्यूज ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने भी इसे मिलिटेंट अटैक करार दिया था। पुलिस ने उस वक्त एक प्रेस रिलीज जारी किया और कहा कि ये कोई भी मिलिटेंट अटैक नहीं था, बल्कि ये एक मिसफायर था। और अदरवाइज अगर ये थोड़ा सा टाइम और रुक जाता, शायद यहाँ पे जो पुरअमन हालात है वो खराब हो सकते थे। फिलहाल पुलिस की इन्वेस्टिगेशन जारी है और चंद दिनों में ये भी पता चलेगा कि इन्वेस्टिगेशन किधर की तरफ जाएगी। और खैर, इसमें सबसे अहम बात ये होगी कि बीजेपी का अगला कदम क्या होगा और क्या इस वक्त अपने लोग ही मोहरे बने हुए हैं, बीजेपी कहां की तरफ जाए। बहुत सी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन, जो नेशनल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है, जिन्होंने आज इस इंसिडेंट को कवर किया हुआ है, उन सबों ने ये खुल के लिखा हुआ है कि ये सिर्फ सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए किया गया है। अंदाजा लगा लीजिए कि जो ये मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये जो इंसिडेंट है ये प्री प्लान्ड था, जानबूझ के कराया गया था और सिर्फ इसलिए कराया गया था ताकि सिक्योरिटी जो है वो बढ़ाई जाए। यानी इन लोगों के पास शायद सिक्योरिटी कम थी या सिक्योरिटी नहीं थी, सिक्योरिटी किस तरह से मिले, अकोमोडेट किस तरह से किया जाए, और उसके चलते इन्होंने ये वाली कॉन्स्पिरेसी रची थी। अब इसमें सच्चाई कितनी है, खैर वो तो पुलिस के इन्वेस्टिगेशन से ही पता चलेगा, लेकिन फिलहाल जिस तरह से थोड़ा थोड़ा करके कुछ बाहर आ रहा है और ये बहुत अजीबोगरीब केस बनता जा रहा है, जिसमें फिलहाल बाप बेटा जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है और उनके बेटे इशफाक और इसके अलावा मीर बशारत, ये तीनों लोग जो है, ये आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं यहीं पे रहते थे। ऊपर वाले पोर्शन में जो है जो यहाँ पे ये लोग सारे रहते हैं, बीजेपी के सारे लोग, और मीर बशारत भी इसी किसी जो यहाँ पे फ्लैट है उसी में रह रहे थे। और बीजेपी वालों के लिए ये स्पेशली यहाँ पे दिया गया था क्योंकि जब अकोमोडेट करने के लिए उन्हें रखा गया था सिक्योरिटी के रीजन के हवाले से कि कहीं सिक्योरिटी खतरात ना हो। और इसके अलावा सिक्योरिटी खतरात के मद्देनजर रखते हुए क्या फिर से वाकई में ये लोग चाहते थे कि सिक्योरिटी हमें बढ़ाई जाए, इसलिए इन्होंने इस तरह का इकदाम उठाया।